आज सुबह मौसम का हाल कुछ ऐसा था। भयंकर गर्मी से इन हरे भरों के चेहरे भी पीले पड़ गए हैं। माना कि गर्मी है, लेकिन ऐसे कौन सोता है। फिर मैंने पूरे घर में झाड़ू लगाई और गति सीमा बढ़ाते हुए टेस्टी सी कढ़ी झोंक दी। पानी के कैंपर ठिकाने लगाए और आज मेरी मम्मी ने मुझे ऐसे काम पर लगा दिया कि मुझे पूरे 10 चक्कर करने पड़े। और इतने में हमारी अलमारी भी आ गई। थक तो मैं बहुत गई थी, लेकिन इनकी सुंदरता को देखकर सारी थकान दूर हो गई। कढ़ी रेडी हो गई, धनिये के साथ गार्निश किया और मम्मी ने चूल्हे पर रोटियां बना दी। आज एक अच्छा काम करने के चक्कर में मेरी सुबह सुबह क्लास लग गई। मम्मी बोली इन छोटे छोटे प्याजों में क्या बरकत होगी। मुझे हंसी तो बहुत आई, लेकिन मम्मी को सॉरी बोल दिया। और शाम के टाइम हर्षिका ने अपने कमरे को चकाचक कर दिया। कल फिर मिलेंगे, बाय बाय।